बंदर अपनी माँ के साथ एक टूटे फूटे घर में रहता था। माँ परेशान रहती थी क्योंकि बारिश की बूंदें छत से टपकती थी। बंदर ने सोचा, अब मुझे कुछ करना होगा। वह रोज जंगल जाकर फल तोड़ता, गांव के बाजार में फल बेचता, लोगों के यहाँ घरों में झाड़ू लगाता। धीरे धीरे उसने कुछ पैसे इकट्ठा किया, फिर धीरे धीरे उसने मिट्टी इकट्ठा की और फिर कुछ लकड़ी एकत्रित किया और उन्हीं मिट्टी और लकड़ियां से नया घर बना लिया। माँ की आंखों में आंसू आ गए। बंदर मुस्कुराकर बोला, अब बारिश कभी अंदर नहीं आएगी माँ।